प्यारे साथियों, भी मैं खड़ोता था और अभी मेरे पीछे सनसेट हो रहा है और ये देखो कितना ही ज़्यादा सुंदर और बेहतरीन सा लग रहा है। और ठीक थोड़ा सा यहाँ पे अभी मून राइज भी हुआ है यहाँ पीछे बैकग्राउंड में, तो अभी देख सकते हो काफ़ी अच्छा मौसम हो रहा है। अगर आप धर्मशाला आते हो तो मैं मस्त रिकमेंड करूँगा कि आप धर्मशाला भी ज़रूर विजिट कीजिए। इन दिनों में तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो गया है। बस थोड़े दिनों की बात है, फिर बर्फ़ भी पड़ जाएगी, फिर और ज़्यादा अच्छा लगेगा। मगर ये देखो क्या ही ज़बरदस्त वादियाँ हैं, क्या ही सब कुछ बढ़िया है। अभी जस्ट मेरे पीछे सनसेट हुआ ही है या। तो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। बाय बाय।